जंगल की गहराइयों में जहाँ पेड़ों की शाखाएं एक दूसरे को छू कर रहस्य की बातें करती थी, वहाँ एक पुराना जामुन का पेड़ था। उसी पेड़ पर रहता था एक चंचल मस्त मौला बंदर। सुबह सुबह जैसे ही सूरज की किरणें नदी के पानी पर पड़ती, चिंकू की आवाज सुनाई देती। वाह, क्या दिन है आज, एकदम मीठा जामुनों जैसा। वहीं नीचे नदी के किनारे आधे पानी में लेटा रहता था मोगू, एक बड़ा मगरमच्छ। पर उसके चेहरे पर हमेशा मुस्कान रहती थी। वो उन मगरमच्छों में से था जो काटने से पहले बात करना पसंद करते हैं। अरे ओ चिंकू, आज फिर ऊपर ऊपर मस्ती कर रहा है। और तू नीचे नीचे ठंडी रजाई ओढ़े पड़ा है, चल बातें करें। धीरे धीरे दोनों की बातों में दोस्ती का रंग घुल गया। चिंकू रोज मोगू के लिए जामुन नीचे फेंकता और दोनों मजे से खाते। दिन निकलता, फिर शाम ढल जाती, पर उनकी बातें खत्म नहीं होती। तेरे ये जामुन तो लाजवाब है यार। मीठे हैं ना, मेरे जैसे। समय बीता और एक दिन उस नदी के दूसरे छोर पर मोगू का घर, जहाँ उसकी पत्नी मोगी रहती थी, वहाँ एक अलग ही चर्चा चल रही थी। मोगू, तू उस बंदर के पीछे इतना क्यों पड़ा है? दिन भर उसी के फल, उसी की बातें। अरे मोगी, वो अच्छा दोस्त है मेरा। दोस्त या बेवकूफ? सुना है उसका दिल बहुत मीठा होता है, अगर तू उसका दिल लाकर खिला दे तो। मोगू चुप हो गया। नदी का पानी भी जैसे रुक सा गया था। वो सारी रात करवटें बदलता रहा, दोस्ती और पत्नी की बातों के बीच फंसा हुआ। अगली सुबह जब सूरज निकला तो मोगू ने चिंकू को आवाज दी। अरे चिंकू, चलना, आज नदी के उस पार घूमने चलते हैं। वहाँ बहुत बड़े बड़े पेड़ हैं, फल भी खूब है। वाह, तू मुझे अपनी नाव पर ले चल। चिंकू मोगू की पीठ पर चढ़ गया। नदी का पानी चमक रहा था, दोनों आगे बढ़ते जा रहे थे। तभी मोगू की आवाज कुछ भारी हो गई। चिंकू, मुझे तुझसे कुछ कहना है। बोलना दोस्त। मेरी पत्नी चाहती है तेरे दिल को खाना। क्या? और तू? मुझे माफ कर दे चिंकू, मैं बस। अरे, तू पहले बता देता। मेरा दिल तो मैंने पेड़ पर रख छोड़ा है। चल वापस चल, मैं लाकर देता हूँ। जैसे ही किनारा आता है, चिंकू फुर्ती से पेड़ पर कूद गया। अरे मोगू, कोई अपना दिल बाहर थोड़ी रखता है। तूने तो दोस्ती की जगह धोखा दे दिया। मुझे माफ कर दे चिंकू, मैंने लालच में गलती की। मैं तेरा सच्चा दोस्त बनना चाहता था। दोस्ती भरोसे से बनती है मोगू, डर से नहीं। उस दिन के बाद मोगू ने कभी ऊपर नहीं देखा और चिंकू ने नीचे नहीं उतरा। लेकिन दोनों के दिलों में एक याद रह गई, एक अधूरी दोस्ती की। दोस्ती सिर्फ हंसी और साथ का नाम नहीं होती, वो भरोसे की मिट्टी में बोया गया बीज होती है। जो इसे तोड़ता है वो खुद सूख जाता है।